तुलसी के राम। बालक वृद्ध बिहाई गृह, लगे लोग सब साथ। तम सातिर निवासु के, प्रथम दिवस रघुनाथ। तमसा नदी के तट पर शोक और थकान के कारण सब लोग सो गए। 2 प्रहर रात्रि बीत जाने पर रथ के निशान छिपाते सीता और सचिव के साथ दोनों भाई श्रृंगवेरपुर पहुंचे। बरबस राम सुमंत्र पठाए, सुरसर तीर आप तब आए। प्रिय केवट, गंगा पार जाने के लिए नौका ले आओ। नहीं महाराज, तुम्हार मर्म में जाना। क्या कह रहे हो तुम? चरण कमल रज कहूं सब कही, मानुष करनी मूरी कछु ऐही। कहाँ चरण और कहाँ चढ़ी? जी हाँ, जानता हूं। आपके चरण स्पर्श से शिला सुंदरी बन बैठी थी और लकड़ी तो पत्थर से भी कोमल है। यदि मेरी नौका मुनि की स्त्री बन बैठी तो मैं तो लुट जाऊंगा। यही तो मेरे पूरे परिवार का भरण पोषण का सहारा है, और कोई दूसरा रोजगार भी तो मैं नहीं जानता। मेरी तो केवल इतनी ही विनती है, पद कमल धोई चढ़ाई नाव, न नाथ उतराई चहों। मोहि राम रावरी आन, दशरथ सपथ सब साची कहूं। बरु तीर मारहूं लखन, पै जब लगी न पाए पखारी हों। तब लगी न तुलसीदास, नाथ कृपाल पार उतारी हों। सीते, लक्ष्मण, देख रहे हो केवट की चतुराई? अच्छा भाई, वही कर जिससे तेरी नाव न जाए। जा जल्दी कर, जल ला, पैर धो ले और शीघ्र पार उतार। हाँ लक्ष्मण, हाँ सीता, हाँ राम। लक्ष्मण अपने मन में भांति भांति के विचार करते, स्वयं को पापी और अपराधी मानते हुए शोकाकुल सुमंत्र किसी प्रकार अयोध्या पहुंचे। नगर में प्रवेश करते सुमंत ऐसे सकचाते हैं मानो किसी की हत्या करके आए हों। उन्होंने सारा दिन एक पेड़ के नीचे बैठकर बिताया। संध्या के समय अंधेरा हो जाने पर उन्होंने नगर में प्रवेश किया और रथ को द्वार पर ही खड़ा करके चुपचाप महल में घुसे। रथ को पहचानकर और घोड़ों को व्याकुल देखकर लोग विषादग्रस्त हो उठे। हाँ जानकी, हाँ लक्ष्मण, हाँ जानकी, हाँ लक्ष्मण। जय जी। हाँ राम। महाराज के चरणों में सुमंत्र का दंडवत प्रणाम स्वीकार हो। सुमंत्र, कहो राम कहाँ है? इधर आओ सुमंत्र, इधर तुम्हें अपने हृदय से लगा लूं। राम कुशल कहूँ सखा स्नेही, कह रघुनाथ लखन वैदेही। उन्हें लौटा लाए हो कि वे वन को चले गए? सखा राम उसी लखु जहे तहाँ मोहि पहुँचाओ। नाही तो चाहत चलन अब प्राण, कहूँ सती भाव। महाराज। रघुनंदन प्राण प्रीते, तुम बिना जिया बहुत दिन बीते। जानकी लखन रघुवर, पितु तक जलधर। राम राम,
महाराज राम राम कही राम कही, राम राम कही राम, तनु परिहरि रघुबर बिरहु, राव गयो सुरधाम। भरत और शत्रुघ्न ननिहाल गए हुए थे। उन्हें बुलाने के लिए दूत भेज दिए गए। उनसे कह दिया गया कि अयोध्या का किसी भी प्रकार का कोई समाचार उनसे न कहें। किसी प्रकार दोनों भाई अयोध्या आए। नगर में प्रवेश करते समय अनेक प्रकार के अपशकुन होने लगे। नगर के लोग मिलते हैं पर कुछ कहते नहीं। भरत जी भी किसी से कुशल नहीं पूछते। उनके मन में भय और विषाद व्याप्त है। पुत्र को आया जान कैकेयी हर्षित होकर दौड़ी और दोनों भाइयों को राजभवन में ले आई। भरत को उदास देखकर पूछने लगी, हमारे नैहर में कुशल तो है? हाँ, सब कुशल है। पिताजी कहाँ हैं? सब माताएं कहाँ हैं? सीता जी तथा प्रिय भाई राम और लक्ष्मण कहाँ हैं? तात, बात में सकल संवारी, भय मंथरा सहाय बिचारी, कछु काज विधि बीच बिगाड़ो, भूपति सुरपति पुर पगुधारो। तात, तात, भरत, तात। भरत, अंत समय में आपका दर्शन न कर सका और आप मुझे राम जी को सौंप भी नहीं गए। माँ, पिताजी की मृत्यु का कारण तो बताओ। बेटा भरत, राजा से मैंने 2 वर मांगे थे। राम 14 वर्ष का वनवास करे और तुम्हारा राज तिलक हो। राजा ने अपनी प्रतिज्ञा पूरी की। परिणाम स्वरूप राम, सीता और लक्ष्मण वन को गए। तू रोक बे। कई कई कत जन्मी जग माझा, जो जनमी तभई काहे न बाझा। धिक्कार है मुझे। करत बिलाप बहुत यही भांति, बैठे ही बीत गई सब राती। सवेरा होने पर मुनिगण, राज परिवार के लोग आदि एकत्र हुए। फिर नृपतनु वेद विदित अनहवावा, परम विचित्र विमानु बनावा। गही पद भरत मातु सब राखी, रही रानी दर्शन अभिलाखी। यही विधि दाह क्रिया सब कीन्ही, विधिवत नहाई तिलांजलि दीनी। सोधि सुमृति सब वेद पुराना, कीन्ह भरत 10 गात विधाना। सब क्रियाओं से निवृत्त हो जाने पर राजसभा बैठी। मुनि वशिष्ठ आदि ने भरत को अनेक प्रकार से सांत्वना दी और समझाया। वत्स, आओ मेरे पास बैठो। सुनो भरत, भावी प्रबल, हानि लाभ जीवन मरण, जस अपजस विधि हाथ। अस विचार के ही देई ये दोषु, व्यर्थ का ही पर कीजिए रोसु। तात विचार करहु मन माही, सोच जोगु दशरथ नृप नाही। लेकिन भरत, राजा को अपने वचन प्रिय थे, न कि प्राण। उनके प्रिय वचन का पालन करो, इसी में तुम्हारा कल्याण है। आप कह तो रहे हैं, पर भरत, सबकी यही सम्मति है कि राज तिलक
उसी का होता है जिसे पिता टीका दे। कल्याण समझकर मेरी बात मानो। हाँ, जब राम लौट आए तब तुम उन्हें राज्य सौंप देना। सभा विसर्जित हो गई। सब लोग अपने अपने घर जाकर प्रातःकाल यात्रा की तैयारी करने लगे। प्रातःकाल होने पर भरत जी ने मंत्रियों को बुलाया। उनसे कहा कि राज तिलक का सारा सामान साथ ले लो। मुनि वशिष्ठ वन में ही श्री राम का राज्याभिषेक करेंगे। माताओं को आर्त जानकर उनके लिए भी पालकियां सजाई गईं। पूरी तैयारी करके अपार जन समूह के साथ भरत जी वन को चले। हे नाथ, रक्षा करो। हे स्वामी, रक्षा करो, रक्षा कर, रक्षा कर। भगवान, भरत जी आपको प्रणाम कर रहे हैं। उठे राम सुनी प्रेम अधीरा, कहूं पट कहूं निखंग धनु तीरा। बर बस लिए उठाई उरलाए कृपा निधान। भरत राम की मिलन लखी बिसरे सबहि अपान। मैं राज तिलक की सामग्री ले आया हूं, आप उसे स्वीकार करके सफल कर दीजिए। मुझे छोटे भाई के साथ वन में छोड़ दीजिए और आप राज्य संभालिए। यदि आप वन ही में रहना चाहते हैं तो लक्ष्मण और शत्रुघ्न को अयोध्या लौटा दीजिए, मैं आपके साथ चलूंगा। या फिर हम तीनों भाई वन में रह जाते हैं, आप सीता जी सहित लौट जाइए। इनमें से जो भी प्रस्ताव ठीक लगे स्वीकार कीजिए। भाई भरत, तुम धर्म धुरीण हो, इसीलिए भाई तुम वही काम करो और मुझसे भी वही कराओ जिससे सूर्य कुल की मर्यादा की रक्षा हो। किंतु आप मुझे संकट में। असह्य संकट सहने पर भी तुम प्रजा और परिवार को सुख पहुंचाने का प्रयत्न करो। तुम्हें कोमल जानकर भी मैं ऐसा कठोर आदेश दे रहा हूं, लेकिन विपत्ति में अच्छे भाई उसी प्रकार सहायता करते हैं जैसे बाण का आघात होने पर स्वयं अपना हाथ आड़े आकर उसे रोक लेता है। अब मुझे वो आधार तो दीजिए जिसके आदेश पर मैं 14 वर्ष तक अयोध्या की सेवा करता रहूं। तुम्हारा आधार तुम स्वयं हो। नहीं, तब आपकी चरण पादुकाएं। मैं उन्हीं से आदेश लेकर प्रजा का पालन कर पाऊंगा। जैसी तुम्हारी इच्छा। ऐसा श्रेष्ठ अवलंब पाकर भरत फूले नहीं समाये। उन्हें अब ऐसा प्रतीत होने लगा जैसे सीता और राम के साथ रहने में होता। गुरु की आज्ञा पाकर भरत जी ने शुभ मुहूर्त में राम की चरण पादुकाओं को राज सिंहासन पर प्रतिष्ठित किया और स्वयं अयोध्या के दक्षिण में स्थित नंदी ग्राम में पर्णकुटी बनाकर रहने लगे। उन्होंने राज सुख छोड़ दिया और तापस वेश धारण कर लिया। चित्रकूट में रहते हुए श्री रघुनाथ जी ने बहुत से चरित्र किए। फिर वे पंचवटी के निकट जा पहुंचे। वहां दंडक वन में गृध्रराज जटायु से उनकी भेंट हुई। उसके साथ बहुत प्रकार से प्रेम बढ़ाकर श्री राम जी गोदावरी नदी के निकट पर्णकुटी बनाकर रहने लगे। नारायण नारायण नारायण। देव, यतिवर, कथा कहानी सुनने में रुचि रखती हो? आपकी कृपा है यतिवर। राजनीति का उपदेश कैसा रहेगा राजकुमारी? आपकी कृपा से वो तो मैं सुनती ही रही हूँ। तब क्या प्रेमालाप? अरे अरे दुष्ट, तेरा इतना साहस! खड़ा तो रहे। वो देख स्वामी आ गए। कहाँ है तेरे स्वामी? आओ, इस रथ पर बैठ और मेरे साथ चल। छोड़ छोड़ छोड़। अरे दुष्ट, छोड़ दे मुझे, छोड़ दे मुझे, छोड़ दे। रघुकुल कमल दिवाकर, तुम कहो किस अपराध से मुझे भुला बैठे? देखो
देखो ये पापी मुझे बलपूर्वक लिए जा रहा है। देखो लक्ष्मण, तुम्हार नहीं दोषा, सो फल उपायो के लेव रोसा। सीता जी की खोज में आगे बढ़ते हुए श्री राम जी ऋष्यमूक पर्वत पहुंचे। वहां सुग्रीव अपने मंत्रियों के साथ रहते थे। हनुमान ने उन दोनों को एक दूसरे की गाथा सुनाकर, अग्नि की साक्षी कर उन दोनों में मित्रता करवाई। श्री राम, सुग्रीव आदि के बीच जानकी जी की खोज के लिए बातें होने लगी। यही विधि होत बत कही, आए बानर जूत, नाना बरन सकल दिस देखिए कीस बरूत। तब सुग्रीव की आज्ञा पाकर सब बानर योद्धा जहां तहां खड़े हो गए। सुग्रीव ने उन्हें सारी बातें समझाते हुए कहा, वानर वीरों, सीता जी की खोज के लिए आपको यहां बुलाया गया है। यह भगवान राम का कार्य है। मेरा अनुरोध है, आप सब लोग सीता जी को जाकर खोजो। इसके लिए 1 मास की अवधि है। जो बिना सुध लिए अवधि समाप्त करके लौटेगा उसे मृत्युदंड मिलेगा। भगवान राम की जय, भगवान राम की जय। हनुमान जी का ये अद्भुत रूप है, लगता है जैसे साक्षात सुमेरु पर्वत हो। मैं इस समुद्र को खेल खेल में ही पार कर जाऊंगा। मैं सहायकों समेत रावण को मारकर त्रिकूट पर्वत को उखाड़ कर यहां ला सकता हूं। जामवंत, मैं पूछूं तो ही उचित सिखावन दीन रहु मोई। तुमने हम सबको उबार लिया है तात। बस तुम इतना ही करो, सीता जी को देख और उनके समाचार लेकर लौट आओ। उसके उपरांत कमल जैसे नेत्रों वाले श्री राम राक्षसों का संहार करेंगे। कौतुक के लिए वानर सेना भी साथ होगी। नाना कौतुक करते हुए कपींद्र अशोक वन जा पहुंचे। कौशल पूर्वक धीरे धीरे वे उस वृक्ष पर पहुंच गए जिसके नीचे जगदम्बा विराजमान थी। अरे, प्राणनाथ की अंगुली में पड़ी रहने वाली ये मुद्रिका यहाँ कैसे आई? या ये कोई और मुद्रिका है? नहीं नहीं, ये तो वही है। इस पर उनका नाम भी अंकित है। तब क्या वो? नहीं नहीं, फिर ऐसा नहीं हो सकता। मेरे पति पर ब्रह्म त्रैलोकेश्वर तो अजय हैं। माया से भी ऐसी मुद्रिका नहीं बनाई जा सकती। फिर ये यहाँ कैसे आई? इसमें क्या रहस्य है? भगवान श्री रामचंद्र की माया अपार है देवी, उसे कौन जान सकता है? कौन? अरे, तुम कौन हो? मेरे कानों में अमृत खोलने वाले, तुम अपना रहस्य क्यों नहीं बताते? रामदूत में मातु जानकी, सत्य शपथ करुणा निधान की। ये मुद्रिका मातु मैं आनी, दीन राम तुम कहां सही दानी। क्या कहा? नरवान रही संग कहो कैसे? माता, आपकी खोज में श्री राम जी और लक्ष्मण जी पंपासर पहुंचे। वहां मैं और सुग्रीव उन्हें मिले। आपने हम ही लोगों को देखकर पुष्पक से वस्त्राभूषण फेंके थे। वहीं सुग्रीव और राम जी में मैंने अग्नि को साक्षी देकर मित्रता करवाई। बाली को मारकर श्री राम जी ने सुग्रीव को राज दे दिया। सुग्रीव ने आपकी खोज में बानर दूत चारों ओर भेजे, जिनमें से मैं यहां तक आने में सफल हुआ। हे पुत्र, तुम अजर अमर और गुणों के भंडार हो। रघुनाथ की तुम पर सदा कृपा बनी रहे। हे तात, तुमने यहाँ आकर मुझे परम सुख दिया है। तुम्हारा कल्याण हो। माता, मैं धन्य हूं। कृपा कर मुझे आज्ञा दीजिए, मैं इस वाटिका के फल खाकर अपनी भूख मिटाऊं। जाओ तात, सुख से मीठे फल खाओ। मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है।
चले उनाई सिर पैठे बागा फल खाए सीतरु तोरे उलटी पुलटी लंका सब जारी, कूद परा पुनि सिंधु मझारी। पूछ बुझाई खोई श्रम, धरी लघु रूप बहोरी। जनक सुता के आगे, ठाड़ भयो कर जोरी। जनक सुतहि समुझाई करी, बहुविधि धीरज दीन। चरण कमल सिर नाई, कपि गमनु राम पहि कीन। हनुमान जी ने लौटकर श्री राम, लक्ष्मण, सुग्रीव, जामवंत आदि से सब कथा कही। उसे सुनकर परस्पर प्रेमवश मिलते हुए स्वामी और सेवक दोनों ही भाव विभोर हो गए और कुछ समय बीतते न बीतते वानर सेना लंका की ओर प्रयाण करने लगी। यहाँ प्रात जागे रघुराई, पूछा मत सब सचिव बुलाई। कहु बेही का करिए उपाई, जामवंत कह पद सिरुनाई। मंत्र कहूं निज मति अनुसारा, दूत पठायु बाली कुमारा। नीक मंत्र सबके मन माना। अंगद द्वारा रावण के सब समाचार पाकर श्री राम ने अपने सभी मंत्रियों को पास बुलाया और लंका पर आक्रमण की योजना बनाई। वानरों की सेना के 4 दल बनाए गए और इसके लिए उपयुक्त सेनापति भी नियुक्त किए गए। श्री राम जी के प्रताप का स्मरण करते हुए वानर सिंह के समान गर्जना करके दौड़े। बड़ा विकराल युद्ध हुआ। श्री राम जी ने बार बार रावण के सिर और भुजाओं को काटा और वे बार बार उगाए। आकाश में सिर और बाहु जैसे छा गए, मानो असंख्य केतु और राहु हों। श्री राम जी के बाणों से रावण के शरीर से रुधिर की धारा बह चली। स्रवत रुधिर धायउ बलवाना, प्रभु पुनिकृत धनुसर संधाना। 30 तीर रघुबीर पवारे, भुजन समेत शीस मही पारे। काटत ही पुनि भये नवीने, राम बहोरी भुजा सिर छीने। प्रभु बहुबार बाहु सिर हये, कटत झटत पुनि नूतन भये। पुनि पुनि प्रभु काटत भुज सीसा, अति कौतुकी कौशलाधीसा। काटे सिर भुज बार बहु, मरतन भट लंकेश। प्रभु क्रीडत सुर सिद्ध मुनि, व्याकुल देख कलेश। शत्रु को जीवित देख देवता, सिद्ध और मुनि व्याकुल हो रहे हैं प्रभु। क्या तुम भी भयभीत हो विभीषण? हे सर्वज्ञ, हे चराचर के स्वामी, रावण के नाभि कुंड में अमृत का वास है। प्रभु, रावण उसी के बल पर जीवित है। कहाँ राम रणहतों पुचारी। श्री रामचंद्र महाराज की श्री राम ने दुष्ट रावण का संहार करके अपने भक्त और शरणागत विभीषण को लंका का राज सौंप दिया और फिर अपने सखा सुग्रीव और विभीषण और सेनापति नल, नील, जांबवान और हनुमान को साथ लेकर भगवान राम पुष्पक विमान पर सवार होकर उत्तर दिशा की ओर चल पड़े। पुष्पक विमान वो देखो पुष्पक विमान नीचे आ गया। अरे अरे वो देखो, भरत कैसे बेसुध से राम की तरफ बढ़ रहे हैं।
गुरुजनों को देखते ही श्री राम ने धनुष्वाण धरती पर डाल दिए और दौड़कर उनके चरण पकड़ लिए। वशिष्ठ जी ने उन्हें उठाकर छाती से लगा लिया। ये तो भरत जी ने श्री राम के चरण पकड़ लिए। श्री राम उन्हें हाथ पकड़कर उठाना चाहते हैं पर वे उठते ही नहीं। अब उठे। राम और भरत का ये मिलाप धन्य है। श्री राम के महलों में पधारते ही गुरु वशिष्ठ ने राजधानी के पंडितों और पुरोहितों की सभा बुलाई। धूमधाम से श्री राम के राज्याभिषेक की तैयारियां होने लगी। राज्याभिषेक के पश्चात श्री राम जी सिंहासन पर विराजमान हुए। समस्त वातावरण श्री राम जी के जय जयकार से गूंज उठा। रमणं समनं भवताप भयाकुल पायिजनं भवताप भयाकुल पायिजनं अवधेश सुरेश रमेश विभो शरणागत मागत पाहि प्रभो शरणागत मागत पाहि प्रभो दशसीत विनाशन बीस भुजा कृतचूड़ी महामणि भूरि रुजा कृतचूड़ी महामणि भूरि रुजा रजनीकर वृंद पतन्न रहे सर पावक तेज प्रचंड दहे सर पावक तेज प्रचंड दहे मणिमंडल मंडन चारु करु धृत सायक चाप निषंग भर धृत सायक चाप निषंग भर मद मोह महाममता रजनी समकुंज दिवाकर तेज अनि समकुंज दिवाकर तेज अनि मुनि मानस पंकज भृंग भज रघुवीर महारन धीर अजय रघुवीर महारन धीर अजय तब नाम जपामि नमामि हरि भवरोग महामदमान हरि भवरोग महामदमान हरि गुणशील कृपा परमायतन प्रणमामि निरंतर श्रीरमण प्रणमामि निरंतर श्रीरमण रघुनंदन कंदय गंध जनम महिपाल विलोकय दीन जनम महिपाल विलोकय दीन जनम जय राम जय राम जय राम। तुलसी के राम। अभी आप तुलसीदास की लोकप्रिय रचना रामचरितमानस का संपादित रूप सुन रहे थे। संपादक और प्रस्तुतकर्ता थे विश्व प्रकाश दीक्षित बटुक। इसका ध्वनि संयोजन कृष्ण कुमार नरूला और सुदर्शन कुमार ने किया। यह कार्यक्रम केंद्रीय नाटक एकांश द्वारा आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र पर तैयार किया गया।